हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आई होप आप सभी अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन कंटिन्यू अच्छी चल रही होगी। आज की इस वीडियो में बात करेंगे EPFO SSC 2023 की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है क्या रह सकती है। जैसा कि आपको पता है इसका एग्ज़ाम आज के दिन ही ओवर हुआ है 23 अगस्त को। सो कट ऑफ कितनी रहेगी, क्या आपका सेफ स्कोर रह सकता है। जनरल, OBC, SC ST, EWS सभी का 1 बाय 1 देखेंगे और टाइपिंग स्पीड के बारे में बात करेंगे। जो टाइपिंग टेस्ट होगा आप कैसे प्रैक्टिस कर सकते हो, इसमें सेक्शनल कट ऑफ है या नहीं और नेगेटिव मार्किंग होगा या नहीं, इसके बारे में भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। एग्ज़ाम से रिलेटेड सभी अपडेट यहाँ पे आपको मिलने लगेगी। सो गाइस, आपको पता है जो इसका फेज़ 1 एग्ज़ाम हुआ था ये ऑब्जेक्टिव टाइप था। यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें टोटल 5 सब्जेक्ट आए थे। जनरल एप्टीट्यूड 30 क्वेश्चन थे, इसके बाद आपका GK GS के 30 क्वेश्चन थे, क्वांट यानी कि मैथ के 30 क्वेश्चन थे, इंग्लिश के 50 क्वेश्चन थे और कंप्यूटर के 10 क्वेश्चन थे। ठीक है, और आपको पता है हर एक क्वेश्चन 4 नंबर का था। ठीक है, तो यानी कि 120 120 ऐसे ही आपको पता है। ठीक है, तो टोटल 150 क्वेश्चन थे और 600 नंबर का एग्ज़ाम ये हुआ है। टाइम आपको पता है इसमें 2 घंटा 30 मिनट का आपको टाइम मिला था, 2 आवर 30 मिनट का। एक क्वेश्चन आपको पता है 4 मिनट का है और ये फेज़ 1 ही आपका जो फाइनल मेरिट होगी फेज़ 1 ही डिसाइड करेगा, यानी कि जो आपने एग्ज़ाम दिया है उसके उसके बेस पे ही आपको मेरिट में जगह मिलेगी। इसके बाद जो फेज़ 2 होगा टाइपिंग टेस्ट, वो बस आपको क्वालिफाई करना होगा। ठीक है, और यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी है। यहाँ पे देख सकते हो फॉर ईच रॉन्ग क्वेश्चन देयर विल बी अ नेगेटिव मार्किंग ऑफ 1/4 ऑफ द मार्क। यानी कि 4 नंबर का एक क्वेश्चन है, यानी कि एक क्वेश्चन अगर आपने सही कर दिया तो आपके 4 नंबर मिल गए और वहीं पे एक क्वेश्चन आपने गलत किया तो आपका 1 नंबर माइनस हो जाएगा। यानी कि 1/4 का मतलब है कि 1 नंबर आपके निगेटिव हो जाएंगे जैसे ही आपका एक क्वेश्चन गलत होता है। ठीक है, तो टोटल 600 नंबर का है और जो टाइपिंग में क्वालिफाई होंगे वो 10 गुना स्टूडेंट को लिया जाएगा। आपको पता है 2675 वैकेंसी इस बार आई है, इसका 10 गुना हो जाएगा 26,750 कैंडिडेट को लगभग जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें बुलाया जाएगा। तो ये चीज़ें हैं आपको ध्यान रखनी है। सो जो सिलेक्शन प्रोसेस है, स्टेज 1 आपका एग्ज़ाम हो गया है जो कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम था। इसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। ठीक है, जो डेटा एंट्री ऑपरेटर यहाँ पे देख सकते हो डाटा लिखा है लेकिन ये टाइपिंग टेस्ट ही होता है। सो गाइस, जो टाइपिंग टेस्ट होगा आपका उसके बारे में बात करते हैं। अगर आप इंग्लिश में देते हो टाइपिंग, इंग्लिश लैंग्वेज में दोगे तो 35 वर्ड पर मिनट चाहिए। ठीक है, यानी कि 1 मिनट में आपको 35 वर्ड टाइप करने हैं वहाँ पे। ऐसे ही हिंदी में आपको 30 वर्ड पर मिनट चाहिए। ठीक है, 30 वर्ड पर मिनट चाहिए। और यहाँ पे इन्होंने टाइम नहीं मेंशन किया है कि कितने टाइम का होगा। जनरली जो है 10 या 15 मिनट का ही होता है। ठीक है, यहाँ पे की डिप्रेशन इन्होंने बताया, ये देख लेना। और यहाँ पे बिल्कुल इन्होंने क्लियर कर दिया है, देख सकते हो। कंप्यूटर स्किल टेस्ट विल बी क्वालिफाइंग इन नेचर, मार्क्स ऑब्टेन विल नॉट बी रिकॉग्निटेड फॉर मेरिट रैंकिंग। ठीक है, ये क्वालिफाइंग नेचर का ही है। ठीक है, क्वालिफाइंग मार्क्स इन फेज़ 1 विल बी डिसाइड एज पर द, यहाँ पे देख सकते हो, process for arriving at score. If the examination is held in more than one session, the process of moderation will follow the answer. यानी कि आपका इसमें क्या होगा, नॉर्मलाइजेशन होगा अगर एक से ज़्यादा शिफ्ट में हुआ है। और आपको पता है लगभग ये एग्ज़ाम 4 दिन चला है 8 शिफ्टों में, तो कोई थोड़ा डिफ़िकल्ट आया होगा, कोई मॉडरेट होगा, कोई इजी। तो जिसका डिफ़िकल्ट आया होगा उसके नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स इंक्रीज़ हो जाएंगे। और आपको पता है एक क्वेश्चन 4 नंबर का है, तो अगर 4-5 क्वेश्चन भी हार्ड आ गया होगा अगर दूसरे शिफ्ट से कंपेयर करें तो लगभग 20 नंबर का फ्लक्चुएसन, 20 से 25 नंबर का आपका फ्लक्चुएसन देखने को मिलेगा इजी और हार्ड शिफ्ट में। वैसे तो पेपर जो है बिल्कुल इन्होंने बैलेंस बनाया है। कट ऑफ आर अप्लाइड इन 2 स्टेज, 1 स्कोर इज इन इंडिविजुअल टेस्ट एंड टोटल स्कोर। यानी कि जो सेक्शनल कट ऑफ है वो भी आएगा। यहाँ पे जो मैंने आपको बताया है यहाँ पे देख सकते हो
जो जनरल एप्टीट्यूड है यानी कि रीजनिंग में भी सेक्शनल कट ऑफ आएगा और लगभग ये 30% रखेंगे सेक्शनल कट ऑफ। तो यानी कि आपके 8 से 10 क्वेश्चन रीजनिंग में, आउट ऑफ 30 क्वेश्चन था रीजनिंग में, तो 8 से 10 क्वेश्चन तो सही होना ही चाहिए सेक्शनल कट ऑफ को पार करने के लिए। अगर हम 10 की बात करें तो अगर 10 क्वेश्चन अगर सेक्शनल कट ऑफ में जाती है तो 4 से मल्टीप्लाई कर देना, यानी कि 40 नंबर आने ही चाहिए आपके 120 में से। ठीक है, तब आपका ये पहला सेक्शन क्वालिफाई होगा। तो अगर हम 8 भी मांगते हैं तो लगभग 32 से 40 नंबर इसकी सेक्शनल कट ऑफ जाएगी। ऐसे ही आपका जो क्वांट है इसकी भी इतनी जाएगी। रीजनिंग का थोड़ा कम जाएगा क्वांट से, क्योंकि रीजनिंग इन्होंने थोड़ा इस बार अच्छा पूछा है, मॉडरेट लेवल का रीजनिंग पूछा है। कुछ क्वेश्चन हार्ड थे, ज़्यादातर क्वेश्चन इसमें मॉडरेट ही बनाए गए थे, थोड़े बहुत हार्ड थे और कुछ क्वेश्चन ईजी थे। मॉडरेट ज़्यादा क्वेश्चन आए थे, लगभग 15 से 20 क्वेश्चन मॉडरेट थे इसमें हर एक शिफ्ट में, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा था रीजनिंग में। अगर मैथ की बात करें तो मैथ में लगभग 10 क्वेश्चन कट ऑफ पार करने के लिए चाहिए, यानी कि 40 नंबर के आसपास मैथ की कट ऑफ जाएगी। कितने में से 120 में से 40 आपको मैथ में लाने हैं, तब आपका क्वालिफाई हो जाएगा। अगर हम जनरल नॉलेज की बात करें तो इसकी थोड़ी कम जाएगी, लगभग 7 क्वेश्चन तो सही होने ही चाहिए, यानी कि आपके कितने हो गए, 28 नंबर होने ही चाहिए। ठीक है, तब आप कट ऑफ पार कर लोगे किसकी, जीके जीएस की। इसके बाद इंग्लिश की बात करें 50 क्वेश्चन है। ठीक है, तो लगभग आपके 13 से 14 क्वेश्चन सही होने ही चाहिए, यानी कि 14 4 से आप मल्टीप्लाई करोगे लगभग 55-56 को नंबर आने चाहिए आपके, कितने में से, 200 में से। यानी कि अगर आपके 50 नंबर आते हैं 200 में से तो आप क्वालिफाई हो जाओगे इंग्लिश में। कंप्यूटर लिटरेसी की बात करें, जो इसका लेवल था काफ़ी अच्छा खासा इसमें क्वेश्चन बनाया गया है। जिसने पढ़ के गया होगा थोड़ा बहुत, उन्होंने 2 से 3 क्वेश्चन तो आराम से कर लिए होंगे, इतना भी हार्ड नहीं था। जिसने पढ़ाई की थी उन्होंने 8 भी कर लिए, 9 भी कर लिए, ठीक है, किसी ने 7 कर लिए। ठीक है, तो इतना भी हार्ड नहीं आया था, लेकिन पढ़ के आपको जाना पड़ता तभी होता। अगर इसकी बात करें सेक्शनल कट ऑफ की, तो 2 से 3 क्वेश्चन आपके सही होने ही चाहिए, यानी कि 12 नंबर, यानी कि 8 से 12 नंबर इसकी कट ऑफ जा सकती है कंप्यूटर लिटरेसी की। अब यहाँ पे फाइनल कट ऑफ की बात करते हैं कि फाइनल कट ऑफ क्या जा सकती है। ये तो मैंने सेक्शनल बताया, फाइनल की बात करते हैं। सो गाइस, अगर हम फाइनल कट ऑफ की बात करें जो EPFO SSC का टाइपिंग टेस्ट के लिए जाएगा, तो अभी तो आपको पता है 10 रेसों में बुलाया जाएगा, लगभग 26,000 से ज़्यादा स्टूडेंट को आपको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। तो अगर हम जनरल की बात करें तो लगभग 65% से ये 70% के आसपास कट ऑफ जाएगा, यानी कि अगर 150 क्वेश्चन आया था, इसका अगर 70% आप निकालते हो सो लगभग आपके 105 क्वेश्चन सही होने चाहिए। ये मैं बता रहा हूँ जो अच्छे जोन है जिसमें ज़्यादा स्टूडेंट अप्लाई करते हैं। तो अगर आपके जो इजी जोन है जिसमें कम स्टूडेंट अप्लाई करते हैं, 60% भी जा सकता है, यानी कि 600 नंबर हैं। 600 नंबर का अगर आप 60% करते हो तो कितना आएगा, 360 नंबर होने ही चाहिए आपके, कितने में से, 600 में से। तो इसे आप मान सकते हो कि लगभग ये जाएगा आपका 370 से 400 के आसपास कट ऑफ जाएगा ये। ठीक है, टाइपिंग के लिए। इसके बाद आपका पता है कि इसके बाद टाइपिंग होगा, फिर फाइनल मेरिट आएगा, तो फाइनल मेरिट इससे ज़्यादा जाएगी। अगर OBC की बात करें, OBC और जनरल में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, 10 से 15 नंबर का ही डिफरेंस देखने को मिलेगा। लेकिन इस बार एक क्वेश्चन 4 नंबर का है तो ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, लगभग ये 350 से 380 के अप्रोक्स जाएगा इसका कट ऑफ टाइपिंग के लिए। SC की बात करें, ये 300 के अप्रोक्स जाएगा SC कैंडिडेट का, यानी कि 300 का मतलब क्या है, 4 से डिवाइड करोगे लगभग 75 क्वेश्चन आपको करके आना, जिसने भी किया होगा उसका लगभग हो ही जाएगा। इसके बाद अगर मैं ST की बात करें तो लगभग ये 280 से 300 के बीच में जाएगा। EWS का OBC से थोड़ा सा ज़्यादा जाता है, ये लगभग आपका जाएगा 370 के अप्रोक्स जाएगा आपका EWS का। अब 4 से डिवाइड कर लेना, उतने क्वेश्चन आपके सही होंगे तो आप
आपका क्वालिफाई हो जाएगा। यानी कि 150 का आपको पता है, इसमें 150 क्वेश्चन थे, तो जिसका भी लगभग 80 से 90 क्वेश्चन सही है उसका हो ही जाएगा टाइपिंग के लिए। ठीक है, ये मैं जनरल के लिए बता रहा हूँ। और इससे नीचे थोड़ा बहुत और भी कम क्वेश्चन करे होंगे OBC SC ST EWS वाले, तो उनका हो जाएगा, क्योंकि अभी टाइपिंग टेस्ट है। टाइपिंग टेस्ट में भी बहुत बच्चे डिस्क्वालीफाई होते हैं। सो ये मैंने आपको बता दिया। आज की इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू गाइस।